इक्वेशन। Open oxygen cylinder. Check the status of rotation and select ventilation mode. ठीक है, Set parameters. तो पास में ले लो। IPPV. दिख रहा है क्या? बाय डिफ़ॉल्ट IPPV मोड है, इसमें दो मोड्स है, IPPV और असिस्ट कंट्रोल। Assist ventilation mode. ओके, इसमें पेशेंट का ट्रिगर्स भी एक्सेप्ट होगा। ये Check patient respiration in connection. पीप 0, ठीक है। Check airway pressure and minute volume. ट्रिगर हुआ, Check Assist airway control. pressure and minute volume. अभी मैं असिस्ट कंट्रोल ऑफ कर देता हूँ। IPPV mode. ग्राफ नहीं, उसमें कलर चेंज नहीं है। अब ड्यूरेशन से यू कैन मेक आउट। अब इसमें कितना अराउंड 10 का पीप जा रहा है ना। 10 का मेजर कैसा करेगा? 5 रखना है, 10 रखना है? अरे इधर इससे मालूम पड़ेगा। ये मैनुअल है, मैनुअल है। एक्सटर्नल 4 से 5 ये 0 हो गया पूरा नीचे। ये देखना मैंने पूरा मैकेनिकल पी और इलेक्ट्रिकल मैंने 5 देना है, 10 देना है, कैसा दिस इज रफ एस्टिमेशन। जैसे ये आपका APL वॉल्व है, बड़े बोल चुके हैं। विनय के पैर के ये पूरा 0 कर दिया ना मैंने, घुमा दिया। ये सर्कल ऑब्जर्वर सिस्टम में कैसा आता है, वो APL वॉल्व रहता है लिमिट करने के लिए प्रेशर, जस्ट लाइक दैट। एक्सटर्नली यू कैन लिमिट द प्रेशर, तो इसमें यू कैन लिमिट द पीप। अब जितना बंद करोगे उतना ब्लॉक होते जाएगा। अभी 0 है पीप, ठीक है। देखो अभी हल्का सा पीप है 3-4 का, मैं इसको और टाइट करूँगा और पीप बढ़ेगा मेरा। तो एक्सटर्नली यू कैन सिलेक्ट द पीप, और ये निकाल दिया तो मेरा पीप ही नहीं है। इसका जो रीडिंग है वो वही है ना पीप का, नहीं, दैट्स द मीन क्योंकि वो जैसे ही तो आप ग्राफ में देख सकते हो। ग्राफ में ना 0 to 10 वो क्या है? पी मीन बार मीन प्रेशर, मीन कुछ मीन एयरवे प्रेशर, दैट्स एन एवरेज प्रेशर, नॉट पीप। पीप डिफरेंट है, हाँ पीप डिफरेंट है, ठीक है। तो ये ऑप्शनली ये इसमें नॉर्मली पीप नहीं होगा ये मशीन में, ओनली इमरजेंसी वेंटिलेशन। नाउ फ्रॉम हियर यू कैन सिलेक्ट द मिनट वॉल्यूम। एक्चुअली इस पे रीडिंग में दिया हुआ है, ठीक है, कितना हाँ। सेट करना है, तो जितना घुमाओगे उतना ही 5 पे रखा है, 5 10। वो तो अंदाज़ा आ ही जाएगा।